له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من صفي نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ہر قسم کی بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا انگنت نعمتوں سے نوازا بعد صلاۃ و سلام و تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ و تسلیم پر سیدنا آدم علیہ الصلاۃ و سلام سے لے کر میرے اور آپ کے آخری نبی آقائے نامدار تاجدار مدنی ساقی کوثر شافع معیشر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات کا رحمت للعالمین بنا کر کے مبعوث کیا اللہم صلی وسلم مبارک علیہ قابل احترام بزرگوں عزیز ساتھیوں نوجوان دوستوں اور معزز خواتین اسلام اس مختصر سے حمد و صلات کے بعد اللہ کی توفیق اور اس کی مدد سے سورۃ البقرہ کی دو آیات انتہائی معروف اور مشہور آپ کے سامنے مسنون خطبے کے بعد میں نے تلاوت کی ہے انشاءاللہ العزیز انہی کو موضوع گفتگو یا خطبہ جمعہ کا عنوان بنا کر کے انشاءاللہ العزیز آپ کی زندگی آپ کے سامنے انشاءاللہ العزیز چند باتیں رکھنے کی کوشش کریں گے اللہ سے مل کر کے دعا فرمائیں اللہ تعالی ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے اللہ تعالی ہم سب کی حاضری کو شرف قبولیت سے نوازے آمین میں اور آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ ہم عشر ذوالحجہ سے گزر رہے ہیں اور اس عشرے میں سبحان اللہ جتنے اعمال حسنہ جتنے اعمال خیر کیے جاتے ہیں یہ سب سیدنا ابراہیم علیہ السلام والسلام کی قربانیوں کے ثمرات ان کی جد و جہد کے نتائج ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تا قیامت قائم و دائم رکھا ہے ہم جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو پڑھتے ہیں تو ہمیں دو شخصیتوں کا کئی مقام پر ہمیں تذکرہ ملتا ہے یہ دو شخصیتیں سبحان اللہ ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ ہیں اور ان دو شخصیتوں کا اللہ تعالیٰ نے بار بار تذکرہ کیا ہے ایک ابو الانبیاء ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں اور ایک سید الانبیاء امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ہیں
मैं आज के खुतबे जुमा में, और आप एक बात याद रखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन दो शख्सियतों का तज़किरा खूब से खूब तर अंदाज में किया है, अच्छे अंदाज में किया है। आला कमालात की ये शख्सियतें थी सुभान अल्लाह, आला किरदार और कैरेक्टर की मालिक थी ये शख्सियतें सुभान अल्लाह। हम आज के खुतबे जुमा में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से तीन मोटी मोटी बातें रखेंगे जो मेरे लिए आप सब के लिए मुफीद है इंशाअल्लाह अज़ीज़। और अल्लाह से दुआ फरमाए जो बातें हम सुनेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसे अपनी अमली ज़िंदगी में दाखिल करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से उनके जो कमालात, उनके जो खूबियों, उनके जो औसाफ को बयान किया है, क्या मोहब्बतें थी अल्लाह तबारक व तआला की। अल्लाह ने मोहब्बतों से नवाजा, अल्लाह ने इनाम से नवाजा, अल्लाह ताला ने प्यार भरे अंदाज में जगह जगह इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया है। जानते हैं अल्लाह तबारक व तआला के कलाम पाक में तकरीबन 59 मकाम पर और तकरीबन 25 सूरतों में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा आया है। ये इतने अजीम शख्सियत के मालिक थे कि हम जो कुर्बानी कर रहे हैं, करने जा रहे हैं, क़यामत तक करते रहेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नतों में एक अजीम सुन्नत है जिसे अल्लाह ताला ने बाकी और कायम और दायम रखा है। ये इतनी अजीम शख्सियत, इतनी अजीम हस्ती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी, हम सब के नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से फरमाया अनितबे मिल्लत इब्राहिम हनीफा, अय प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम आप मिल्लत इब्राहिमी पर चलिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन की पैरवी कीजिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलिए। एक मकाम पर अल्लाह ने फरमाया मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, अल्लाह ने फरमाया कि हमने जो मिल्लत तुम्हें दे करके भेजा है, जो दीन हमने दे करके भेजा, जो शरीयत हमने दे करके भेजा है, ये तुम्हारे बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दीन है। सुभान अल्लाह, देख रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला ने किस कदर उनके मकाम और मर्तबे को अल्लाह ने वाज़े किया है। और एक बात और याद रखिए, तब अपनी बात में इंशाअल्लाह गुजारिश मैं रखूँगा, जो आयत करीमा मैंने तिलावत की अल्लाह ताला ने फरमाया वमन यरगबु अन मिल्लत इब्राहिम इल्ला मन सफिया नफ्सा, सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला ने फरमाया कि मिल्लत इब्राहिमी हमारे लिए कितना अहम है, उसवे इब्राहिमी हमारे लिए कितना अहम है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम हमारे लिए कितने बड़े आइडियल हैं, कितने बड़े नमूना हैं, हमारे लिए कितने बड़े कुदवा और उसवा हैं। इस आयत करीमा को गौर से सुनिए, अल्लाह ने फरमाया कि जो भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके से हट करके, उनके मिल्लत से हट करके जिंदगी गुजारेगा, अल्लाह ने फरमाया दर हकीकत ऐसा आदमी बेवकूफ़ है। ये अल्लाह के अल्फाज हैं, ये अल्लाह के कलाम में ये बात मौजूद है। अल्लाह ने फरमाया दर हकीकत ये आदमी बेवकूफ़ आदमी है, अहमक आदमी है। अल्लाह ताला ने फरमाया इब्राहिम वो शख्सियत हैं जिन्हें हमने दुनिया में भी चुन लिया है और आखिरत में ये नेकूकारों में से होंगे, सुभान अल्लाह। इतनी बात हो गई है, और मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, क्या जलीलुल कद्र हस्ती का तज़किरा मैं क्या करूँ और आप क्या सुनेंगे जिनके तज़किरे से अल्लाह का कलाम भरा पड़ा है। बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबी, बेटा इस्माइल नबी अलैहिस्सलाम, इसहाक नबी अलैहिस्सलाम, उसके बाद याकूब नबी अलैहिस्सलाम, उसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम नबी, बाप बेटा पोता पर पोता सब नबियों का घराना है सुभान अल्लाह, पैगंबरों का घराना सुभान अल्लाह। और प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद, उनकी नस्ल और औलाद इस्माइल से हूँ अलैहिस्सलाम, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद इस दुनिया में जितने अंबिया पैगंबर आए सब उन्हीं की नस्ल से आए और सब उन्हीं के औलाद से आए, सुभान अल्लाह। आइए मैं अपनी बात रखूं, और अल्लाह तबारक व तआला ने एक बात और बता दी है, कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नस्ल से अंबिया पैगंबर आए, प्यारे नबी आखिरी नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, नबूवत की अल्लाह ने मुहर लगा दी, आपके बाद कोई पैगंबर नहीं आएगा, आपके बाद कोई नबी और रसूल नहीं आएगा। यह इतना बड़ा एजाज
है, इतना बड़ा मकाम है अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अता फरमाया है। मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला तीन बातें रखूंगा, उंगलियों पर गिने इंशाअल्लाह, वक्त बड़ी तेजी से गुजर रहा है और मैं एक दो ऐलानात पर इंशाअल्लाह खुतबे जुमा को अल्लाह की तौफीक बेइज़्निल्लाह इंशाअल्लाह मुकम्मल करूंगा। सबसे पहली बात है, हम जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हवाले से कुरान अजीज का मुताला करते हैं, किताब अजीज को पढ़ते हैं, जगह जगह अल्लाह ने फरमाया वमा काना मिनल मुशरिकीन, दिल में एक बार पढ़ लेना, ये लफ्ज़ बड़ा अच्छा लगता है सुनने में। अल्लाह हमारी आपकी ज़िंदगियों में पैदा फरमाए, अल्लाह ने कहा वमा काना मिनल मुशरिकीन, वमा काना मिनल मुशरिकीन, जगह जगह अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ये मुशरिक नहीं थे, नऊज़ बिल्लाह। शिर्किया काम इन्होंने ज़िंदगी में नहीं किया है, शिर्किया आमाल इन्होंने ज़िंदगी में नहीं किया है, बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अकीदा ये था, नफ़ा और नुकसान का मालिक अल्लाह है, मौत और हयात का मालिक अल्लाह है, रोजी रोटी का मालिक अल्लाह है, देने ना देने का पावर अल्लाह तबारक व ताला के पास है, इज्जत और जिल्लत का मालिक अल्लाह तबारक व ताला है। इसलिए अल्लाह तबारक व ताला ने जहां इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया, बार बार कहा वमा काना मिनल मुशरिकीन, वमा काना मिनल मुशरिकीन। इब्राहिम अलैहिस्सलाम सुभान अल्लाह, देखो औलाद का सवाल कर रहे हैं, 90 साल उम्र हो गई है, अल्लाह तबारक व तआला ने औलाद की नेमत से महरूम रखा है, सवाल कर रहे हैं अल्लाह से इतने अंबिया आए, इतने पैगंबर आए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किसी नबी का वसीला नहीं लिया, किसी पैगंबर का वसीला नहीं लिया, किसी फरिश्ते का वसीला नहीं लिया, क्या दुआ कर रहे हैं, रब्बी हबली सुभान अल्लाह, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, परवरदिगारा अपने पास से अपने खजाने से इस इब्राहिम को एक बेटा अता फरमा, और बेटा कैसा हो, दीनदार हो, बेटा कैसा हो, सालेह हो सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला से रोजी का सवाल कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, वरजुक अहलहु मिनस समरात, परवरदिगारा मेरी औलाद को रोजी अता फरमा, मक्के वाले को रोजी अता फरमा, डायरेक्ट अल्लाह तबारक व तआला से सवाल कर रहे हैं। और इसी तरीके से जानते हैं अल्लाह तबारक ताला के कलाम में ऐसे दसियों मिसालें मौजूद हैं, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी पढ़ते हैं हमें ये पैगाम मिलता है, सबसे बड़ा पैगाम ये है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुशरिक नहीं थे, उन्होंने पूरी जिंदगी में कभी भी शिर्किया काम नहीं किया, शिर्किया आमाल नहीं किए। एक जगह तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमा रहे क्या करे, कह रहे इन्नी बुरा मिम्मा तअबुदून, मैं तुमसे नफरत करता हूं, मैं तुम्हारे तमाम आमाल से मैं बेजार हूं। एक जगह क्या फरमा रहे हैं, इन्ना बरा मिनकुम मिम्मा तअबुदून मिन दूनिल्लाह कफरना बिकुम व बदा बैनना व बैनकुमुल अदावतु वल बगदो, सुभान अल्लाह, ये अल्फाज हैं, कुरान करीम के तर्जमा करने का वक्त नहीं है, हत्ता तुमिनु बिल्लाहि वहदा, सुभान अल्लाह, क्या फरमा रहे हैं कि आए मुशरिको मैं तुम्हारे सारे कंथूत, तुम्हारे सारे आमाल से मैं बेजार हूं। पता ये चला, पहला पैगाम खुतबे जुमा का जो हम आपको देना चाहेंगे, इब्राहिमी बनना अगर है और हर आदमी को बनना चाहिए, मिल्लत इब्राहिमी पर चलेंगे तो ही कामयाबी मिलेगी, तो ही अल्लाह ताला दुनिया में इज्जत देगा, तो ही अल्लाह तबारक व तआला मौत के बाद जन्नत देगा। सबसे पहला काम यह है, हम अपना दामन, हम अपने आमाल को, हम अपने अकीदे को, हम अपने ईमान को शिर्किया चीजों से बचा करके रखें। चलिए अल्लाह से दुआ कर ले, अल्लाह ताला सबको शिर्क की नहुसतों से महफूज रखे, अल्लाह शिर्क की गिनाजतों से हर एक को महफूज रखे। मेरा आपका क्या हाल है, बड़ा दुख होता है, बड़ा अफसोस होता है, हमने बड़े से बड़े अकीदे तौहीद के दावेदार को देखा है, हमने बड़े से बड़े अकीदे तौहीद के नारे लगाने वालों को देखा है, जरा सी मुसीबत आ गई, जरा सी परेशानी आ गई, कोई मुश्किल आ गई, बच्चा बीमार हो गया, बेटा बीमार, बेटी बीमार हो गई, शादी होने में ताखिर हो रही है, देरी हो रही है, रिश्ते नहीं आ रहे हैं, लड़कियां जवान हो गई हैं, हमारा ये हाल है, हमारे गलों में तावीज़ नजर आएगा नऊज़ बिल्लाह, और वो भी तावीज़ शिर्किया तावीज़ नजर आएगा, हाथ में धागे नजर आएंगे, और खबरों को चूमने वाले, खबरों को चाटने वाले, खबरों की मट्टी ला करके घरों में बतौर तबर्रुक के रखने वाले, या अली अल मदद का नारा लगाने वाले, या गौस अल मदद का नारा लगाने वाले, ये हमारे मुसलमान भाइयों का ये हाल है। मेरे भाइयों, जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी पढ़ो, उन्होंने कभी भी शिर्क नहीं किया, ये पहला पैगाम है खुतबे जुमा का अल्लाह से मिलकर के। और मैं बताऊं क्या बताऊं, बड़ी तेजी से मैं बता रहा हूं, इस कायनात का सबसे बड़ा जुल्म यह है, इस कायनात का सबसे बड़ा जुल्म यह है कि आप अल्लाह के बराबर किसी को ला करके बिठा दें, रोजी अल्लाह से मांगी जाती है, गैरुल्लाह से नहीं।
नहीं, औलाद अल्लाह से मांगा जाता है, गैरुल्लाह से नहीं, नफा नुकसान अल्लाह से गैरुल्लाह से नहीं, इज्जत अल्लाह से गैरुल्लाह से नहीं। ये इस कायनात का सबसे बड़ा जुल्म है कि आप अल्लाह के बराबर किसी को ला के बिठा दें। ये काम इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नहीं किया था, इसलिए अल्लाह ने जगह जगह कहा वमा काना खुतबे जुमा का मौका है, मैं आपसे पढ़वा नहीं सकता हूँ, लेकिन दिल में पढ़ना वमा काना मिनल मुशरिकीन। बड़ा अच्छा लगता है जब इस अल्फाज को हम पढ़ते हैं, वो मुशरिकों में से नहीं थे, शिर्क से बेजार थे और शिर्क से उन्होंने बरात का ऐलान कर लिया था। पहली बात। दूसरी बात मेरे लिए, आप सब के लिए है, अल्लाह से दुआ फरमाए, अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमाए। हम जब अल्लाह तबारक व तआला के कलाम को पढ़ते हैं, बार बार एक लफ्ज़ आया है, मुस्लिम, असलिम, असलमो, असलमना, मुस्लिमूना, मुस्लिमैने, असलमना, इसी तरीके से इस्लाम, अल इस्लाम, लिल इस्लाम, क्या है ये अल्फाज? बार बार इब्राहिम अलैहिस्सलाम से क्या कहा जा रहा है? इस्लाम लेकर के आओ इब्राहिम अलैहिस्सलाम। मैं आपसे सवाल करूंगा, मैंने जो आयत करीमा पढ़ी, अल्लाह ने कहा इज काल लहू रब्बु अस्लिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के परवरदिगार ने, अल्लाह ने कहा इस्लाम ले आओ, उन्होंने क्या कहा? हम इस्लाम ले आए हैं। एक जगह इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ फरमा रहे, रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लका व मिन ज़ुर्रियतिना, ऐ परवरदिगार तू मुझे मुसलमान बना, मेरी ज़ुर्रियत को मुसलमान बना। एक सीधा सवाल मैं आपसे करता हूं और मेरी बातों को गौर से सुनना, क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुसलमान नहीं थे? क्या इस्लाम पर चलने वाले नहीं थे? क्यों अल्लाह तबारक व तआला बार बार उस पैगंबर से कह रहा है इस्लाम ले आओ? कौन से इस्लाम की बात हो रही है? किस इस्लाम का मुतालबा अल्लाह कर रहा है? कौन सा इस्लाम अल्लाह देखना चाहता है? अल्लाह के कलाम में मैं बताऊं ये अल्फाज कितने आए हैं, हैरान हो जाएंगे। क्या क्या अल्फाज है सुनो, असलिम, असलम तो, असलम तुम, असलिमो, असलमो, अल इस्लामो, लिल इस्लामे, असलमहुम, असलमा, असलमना, मुस्लिमीना, मुस्लिमैन, सुभान अल्लाह, ये अल्फाज आए। क्या है ये अल्फाज? क्यों अल्लाह बार बार कह रहा है इस्लाम ले आओ, इस्लाम ले आओ? इब्राहिम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं अल्लाह मैं इस्लाम लाया, मैं इस्लाम लाया, मेरी ज़ुर्रियत भी इस्लाम लाई। किस इस्लाम का सवाल हो रहा है यही समझना है और अल्लाह से दुआ फरमाओ सारे लोगों को अल्लाह सच्चा मुसलमान बनाए। जिस इस्लाम का मुतालबा अल्लाह कर रहा है, जिस इस्लाम का तकाजा अल्लाह कर रहा है, जिस इस्लाम की मांग अल्लाह कर रहा है, वो हमारे दिलों में पैदा फरमाए। वो क्या है मालूम है? वो इस्लाम कौन सा है जानते हैं? अल्लाह के पैगाम में, रसूल के पैगाम में, अल्लाह की तालीमात में, रसूल की तालीमात में, दरमियान में कोई हायल ना हो, कोई रुकावट ना हो, ये पापी पेट दरमियान में हायल ना हो, ये आपकी तिजारत, ये बिजनेस कारोबार, ये हायल ना हो, बीवी बाल बच्चे ये हायल ना हो, इज्जा खारिब ये हायल ना हो, कोई रुकावट ना बने। अल्लाह का हुक्म आ गया, सरे तस्लीम खम, झुका लेना अपने आप को अल्लाह के सामने, झुका लेना, ये है इस्लाम। और अल्लाह तबारक व तआला यही इस्लाम हमसे मांग रहा है। हैया अलस्सलाह की आवाज आए, कारोबार एक तरफ, बीवी बाल बच्चे एक तरफ, रिश्तेदार एक तरफ, इज्जा खारिब एक तरफ, यह है अल्लाह का पैगाम। ये इस्लाम अपनाओगे दुनिया में इज्जत मिलेगी और मौत के बाद अल्लाह जन्नत नसीब फरमाएगा। दुआ करें अल्लाह ये इस्लाम हमारी जिंदगियों में पैदा फरमाए। वक्त बड़ी तेजी से गुजर रहा है, मैं ये मिसालें दूंगा इस मिंबर पर, इस मिंबर रसूल से, जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से, रब्बे ज़ुलजलाल की कसम है, वक्त अपनी तंगदामनी का शिकवा करेगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत ये बहरे बेकरा है जिसका कोई किनारा नहीं है। उन्होंने कैसे उन्होंने अपने आप को अल्लाह के सामने झुका दिया था। कितनी मिसालें दूं, एक मिसाल लीजिए और बात में अपनी आगे बढ़ा रहा हूं। कौन सी मिसाल जानते हैं? सुभान अल्लाह, इब्राहिम अलैहिस्सलाम खाने काबा के पास हैं, बीवी हाजिरा है, बेटा शीर ख्वार इस्माइल ज़बीउल्लाह है। अल्लाह का हुक्म आ गया, क्या हुक्म आया? क्या इब्राहिम अपनी बीवी को, अपने बच्चे को, शीर ख्वार बच्चा है, दूध पीता बच्चा है, इसे यहीं छोड़ करके चले जाओ? यह है इस्लाम। अल्लाह इस इस्लाम को हमसे आपसे मांग रहा है। यह इस्लाम कब आएगा? खानदानी रस्म रिवाज को तोड़ दो, अल्लाह के पैगाम पर अमल करो। तुम्हारे खानदानी सिस्टम एक तरफ, अल्लाह का पैगाम एक तरफ है। यह हमारी दावत है, यह हमारा पैगाम है, यह हमारा मैसेज है, यह हमारी पुकार है और पूरी दुनिया को इसी की हम दावत देने वाले हैं। मैंने क्या कहा? मैंने बात फरमाई है कि अल्लाह ताला का हुक्म आ गया, क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम बीवी को और शीर ख्वार बच्चा, असाए पीरी है, बुढ़ापे का सहारा है, लाठी है तुम्हारे लिए, काम आने वाला है, इसे यही मक्का में
बेआब हो गया। वर्जी जरा जिसे कुरान करीम ने कहा छोड़ दिया जाए वहां से चल पड़ो। आगे सुनिए जरा और से सुनिया, ये जुमा सोने के लिए नहीं है, आंखें बंद करने के लिए नहीं है, मुझसे आंखें मिलाइए। ये खतीब एक आवाम की ये जिम्मेदारी बनती है, आप मुझे देखे मैं आपसे गुफ्तगू करूं। पहले तो जुमा से रोक दिया जाता था, हजार फोन आते थे मौका है क्या जुमा का, आऊं क्या पढ़ने के लिए, आऊं क्या पढ़ने के लिए। और अब जब अल्लाह ने मौका नसीब फरमाया, ये सुस्ती ये कहनी ले डूबेगी। अल्लाह के अजाब का इंतजार ना करो, अल्लाह के अजाब से बचने की दुआ करो। अल्लाह हम सबको अल्लाह के अजाब से बचाए, परवरदिगारा हम सब की अल्लाह हिफाजत फरमाए। क्या हुआ मालूम है, बीवी बाल में बीवी और बेटे को छोड़ करके चलने लगे। बीवी हाजिरा ने पहला सवाल किया, अल्लाह अमरका बिहाजा, अल्लाह लदी अमरका बिहाजा, बुखारी के अल्फाज है। अरे मेरे शौहर, अरे मेरे सल्तान, कहाँ जा रहे हैं मुझे छोड़ करके, कोई तोशा नहीं है, कोई टिफिन नहीं है, खजूर पानी नहीं है, कहाँ जा रहे हैं छोड़ करके, क्या अल्लाह का यही हुक्म है, क्या अल्लाह का यही हुक्म है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम खामोश आगे बढ़ते जा रहे हैं। बीवी ने फिर सवाल किया, फिर सवाल किया, तीसरी बार जब पूछा, मेरे सल्तान, मेरे सर के ताज और इज्जत शौहर, बड़ा मकाम है शौहर का, कहाँ जा रहे हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, जानते हैं, अल्लाहु अमरनी बिहादा, अल्लाहु अमरनी बिहादा, मेरे परवरदिगार का यही हुक्म है कि मैं तुम्हें और अपने बच्चे को, शीरखोर बच्चे को छोड़ करके चला जाऊं, वो कुर्बान जाऊं उस हाजिरा पर। अल्लाह से दुआ फरमाए, ये अजीमत ये इस्तकामत अल्लाह हमारी माँ में पैदा फरमाए। हाजिरा ने क्या जवाब दिया, वल्लाहि ला युदय्युरुना अबदा, आए मेरे सल्तान चले जाओ मुझे बेसहारा छोड़ करके, अगर अल्लाह का ये हुक्म है मेरा अल्लाह मुझे जाया नहीं करेगा। सुभान अल्लाह, ये ईमान पैदा करो, ये इस्लाम है जो अल्लाह हमसे मांग रहा है। पैदा करेंगे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह नींद में हैं इंशाल्लाह। ये इस्लाम पैदा करो अपने अंदर, ये इस्लाम का मुतालबा अल्लाह कर रहा है, ये वक्त की जरूरत है, ये वक्त का पैगाम है, ये हमारी जिंदगी का बुनियादी मकसद है। क्या कहा बीवी ने, क्या कहा माँ ने, क्या कहा, वो कहा अगर अल्लाह का यही हुक्म है इस यहाँ पर छोड़ करके जाओ तो चले जाओ, मेरा परवरदिगार मुझे जाया नहीं करेगा। बाप, बूढ़ा बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम आगे बढ़े, आंखों में आंसू लेकर के जा रहे हैं, पीछे पलट करके मक्के की वादियों को देखा, मक्के की घाटियों को देखा, हाथ उठा करके कहा, रब्बे इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन ग़ैर ज़ी ज़रा, अरे परवरदिगारा तेरे हुक्म पर इस अपनी औलाद को, अपनी बीवी को इस बेआब हो गया ग़ैर ज़ी ज़रा, इस बंजर इलाके में जहाँ ना कोई पानी है, ना कोई साया है, ना कोई चिड़िया है, ना कोई परिंद है, तेरे हुक्म पर छोड़ करके जा रहा हूँ। अल्लाह का ये वादा था, अल्लाह ने उस बीवी हाजिरा का, अल्लाह ने पैगंबर की बीवी हाजिरा की हिफाजत की, इस्माइल की हिफाजत की, वहां से चश्मा निकला, दुनिया जिसे जमजम के नाम से याद करती है। ये है इस्लाम। ऐसे इस मिंबरे रसूल से मैं कुछ नहीं हूँ, मुझसे बड़े बड़े खुतबा आएंगे इंशाअल्लाह, उलमा आएंगे, वो एक ने सैकड़ों मिसालें इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के हवाले से बताएंगे। ये इस्लाम है जो अल्लाह मुझसे और आपसे मांग रहा है। अल्लाह से दुआ फरमाए, अल्लाह ये इस्लाम हमारी ज़िंदगी में पैदा फरमाए, आमीन। और दो और बातें हैं, मैंने दो बातें कही हैं, तीन बातें बताने का वादा किया था, लेकिन चार बातें हो जाएंगी। दो बातें हुई हैं, पहली बात क्या, वमा काना मिनल मुशरिकीन इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दूसरी बात मैंने बताई है, असलिम तस्लिम, इस्लाम ले आओ, आधा तीतर आधा बटेर, बा मुसलमान अल्लाह अल्लाह, बा बरहमन राम राम, ये मुसलमान मत बनाओ। ऐसे मुसलमानों की अल्लाह को कोई हाजत नहीं है, वो मुसलमान बनो, गर्दन अल्लाह के झुका दो तो झुका दीजिए, कटा दो तो कटा दो, लेट जाओ तो लेट जाओ, मर जाओ तो मर जाओ। ये इस्लाम अल्लाह ताला हमसे मांग रहा है। अल्लाह से दुआ फरमाए, अल्लाह पैदा फरमाए। दो बातें और है, बात मैं अपनी ख़त्म कर रहा हूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हम जब पढ़ते हैं, अगर आप औलाद हैं, क्या है औलाद, एक है वालिदैन और एक है औलाद, एक एक मिसाल दो करके इंशाअल्लाह बात ख़त्म करूँगा। अगर आप औलाद हैं, वालदेन के साथ कैसा होना चाहिए, माँ बाप के साथ आपका बर्ताव कैसा होना चाहिए, माँ बाप के
के साथ आपका सलूक कैसा होना चाहिए, आइए देखते हैं। अगर आप औलाद हैं, अल्लाह ने आपको औलाद बनाया है, आपके माँ बाप हैं, आपके वालिदैन हैं, बात करने का सलीका सीखो। माँ से कैसी बात की जाती है, वालिद से कैसे बात किया जाता है, बाप से कैसे बात किया जाता, सलीका सीखो, अदब आना चाहिए, गुफ्तगू आनी चाहिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी देखो, अल्लाह अकबर, बाप कट्टर दुश्मन है, वो बाप जालिम बाप मारने की धमकी दे रहा है, निकालने की धमकी दे रहा है, घर से दरबदर होने की धमकी दे रहा है, और ऐ इब्राहिम तुझे पत्थर मार मार करके मैं हिला कर डालूंगा। बाप कह रहा है बेटा कैसा होना चाहिए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह क्या करे, या वथी, अरे मेरे अब्बा जान, अरे मेरे अब्बा जान, अरे मेरे अब्बा जान। कभी बाप को अब्बा जान कह करके देखो, पूरी दुनिया मम्मी डैडी कहती है, वो मजा नहीं है, वो मिठास नहीं है, पूरी दुनिया मम्मी डैडी कह रही है, आप मम्मी डैडी मत कहो। कभी अपने वालिद को अब्बा जान कह करके देखो, ये अदब है, ये सुन्नत है किसकी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, कहो अम्मी जान, अहे मेरे अब्बू जान, इस लफ्ज में क्या मिठास, सुभान अल्लाह। इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या करे, या अबथी, और जानते हैं बाप ने जब निकालने की धमकी दे डाली क्या कहा, कहा दुआए खैर कीजिए, अपनी माँ का नाम लेकर के दुआ कीजिए, अपने वालिद का नाम लेकर के दुआ कीजिए, यह सुन्नत है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। उन्होंने क्या दुआ की, सास्तग़फिरुलका, अगर माँ बाप दोनों तो यूं कहिए, सास्तग़फिरुलकुमा, और आगे का इन रब्बी इन्नहु काना बी हफिया, एक जगह का वग़फिरली लिअबी इन्नहु काना मिनल ज़ालिमीन, एक जगह का रब्बनाग़फिरली या रब्बिग़फिरली वली वालिदैया वलिल मोमिनीना, सुभान अल्लाह। औलाद अगर है आपके वालिद से दसियों इख्तलाफ हैं, अपनी जगह आपकी सोच अपनी जगह, बाप की सोच अपनी जगह, तुम्हारी फिक्र अपनी जगह, बाप की सोच अपनी जगह, बाप बाप होता है, अदब से बात करना सीखो। ये किसकी तालीम है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। और एक बात और है, ये तो औलाद का तस्करा हो गया, बाप का सुनिए। अगर आप बाप हैं, अगर आप गार्जियन हैं, औलाद से कैसे पेश आएंगे, सुभान अल्लाह, गाली गलौज से किस अंदाज से पेश आएंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी देखो, जब वो बाप थे उन्होंने क्या किया, नेक काम का मौका आया, बच्चे से मशवरा किया, ये या क्या क्या कहा उन्होंने, मशवरा करते कहा इन्नी अरा फिल मनाम, इन्नी अरा फिल मनाम, उन्होंने कहा फंदुर मादा तरा, अरे मेरे बच्चे अल्लाह का हुक्म आया तुझे मैं ज़बह कर डालू, क्या तेरी राय है। बच्चे ने क्या कहा, इफ़अल मा तुमर, अरे मेरे अब्बा जान अगर अल्लाह का हुक्म है ज़बह करना कर डालिए, मैं तैयार हूं। यह इस्लाम लाओ अपनी जिंदगी में। इसी तरीके से बाप की जिम्मेदारी है अपनी औलाद के लिए रोजी के लिए दुआ करे, कैसी दुआ करेगा, वर्ज़ुकुहुम मिनस समरात, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद के लिए दुआ की थी, अल्लाह इस मक्के में छोड़ करके जा रहा हूं, मेरी औलाद को भूखा नहीं मारना। यह बाप की जिम्मेदारी है, नेक काम है, नेक काम में बाप अपने औलाद को शामिल करे, मशवरा करे, इसी तरीके से उनकी रोजी के लिए दुआ करे, अपनी औलाद के ईमान के लिए फिक्र करे, ईमानी फिक्र करे, कैसी इंदा बैतिकल मुहर्रम रब्बाना लियुकीमुस्सला, ऐ परवरदिगारा अपनी औलाद को मैं काबा के पास छोड़ करके जा रहा हूँ, किस लिए, मेरी औलाद नमाजी रहे। ये वालिदे मोहतरम की जिम्मेदारी बनती। ऐसे बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं, अल्लाह से मिलकर के दुआ फरमाए, कहने वाले को भी सुनने वाले को भी अल्लाह ताला इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत को अपनाने वाला बनाए, जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलने वाला बनाए। अल्लाह तबारक व ताला सारी दुनिया के हालात पर अल्लाह अपना रहम व करम नाज़िल फरमा, इस्लाम और मुसलमानों की अल्लाह ताला मदद फरमा, इस्लाम को गालिब फरमा, मुसलमानों को गालिब फरमा, काफिरों को अल्लाह हिला को बर्बाद फरमा, जो आधा इस्लाम है दुश्मनान इस्लाम है, अल्लाह तबारक व ताला इनकी साजिशों को नाकाम फरमा, इनके मिसाइल इनके तोप इनके बम सब कुछ इनके रॉकेट अल्लाह इन्हीं के लिए इनकी मौत का सबब बना दे। और अल्लाह तबारक व ताला इस मुल्क में रहने वाले जितने मुसलमान हैं अल्लाह सबकी हिफाजत फरमा, जो गैर मुसलमान हैं मुसलमानों से अच्छा बर्ताव सलूक है अल्लाह उन्हें इस्लाम की हिदायत नसीब फरमा। फिर अल्लाह ताला इस ईद को, इस बकरीद को, इस ईद उल अजहा को
पूरी दुनिया के लिए अल्लाह अमन शांति का जरिया बना, रहमत और बरकत का जरिया बना। अल्लाह ताला कुर्बानी सही तरीके से हो जाए तो सिर्फ भीख मांगते हैं, अल्लाह हमारी दुआएं कबूल फरमा। फितना से, फसाद से, दहशतगर्दी से, बदअमनी से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमा। इस मुल्क की वादियों में, यहाँ की घाटियों में अल्लाह अपना अमन नाज़िल फरमा। मक्के की अल्लाह हिफाजत फरमा, मदीने की हिफाजत फरमा, खादिमुल हरमैन शरीफैन की अल्लाह हिफाजत फरमा, अल्लाह उलमा की हिफाजत फरमा। दुआत है, मुबल्लिगीन है, वो औरतें जो आलिमा हैं, मुबल्लिगा हैं, दाइयां हैं, दावत का काम कर रही हैं, अल्लाह तो उनकी हिफाजत फरमा। और आखिरी दुआ करके बात ख़त्म कर रहे हैं, हम जैसे यहाँ बैठे हैं, परवरदिगारा हम सबको जन्नत में आला मकाम नसीब फरमा। आमीन रब्बल।